चलो गाइज ओपन करते हैं अभी इस कीबोर्ड को। ये देखिए गाइज कुछ ऐसा आता है। ये जो 6 स्विचेस है उनको हम लोग कस्टमाइज कर सकते हैं। गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू अवर चैनल मिस्टर पावरा व्लॉग्स। सो गाइज मैं आ चुका हूँ एक और नया अनबॉक्सिंग वीडियो लेके। तो गाइज ये व्लॉग नहीं होने वाला, तो ये होगा एक अनबॉक्सिंग वीडियो। तो गाइज अनबॉक्सिंग में आप लोग को पता है कि मैं नई नई चीजें लाता रहता हूँ जो कि मेरे ब्लॉगिंग रिलेटेड होती है। आज भी मैं एक एक मस्त सी चीज लेके आया हूँ। आई होप आपको ये पसंद आएगा। तो गाइज बता दो गाइज, तो मैं लेके आया हूँ एक बहुत ही अच्छा सा कीबोर्ड जो कि आप लोगों को एडिटिंग में भी मजा आएगा और आपकी गेमिंग भी नाइस होगी। एक कॉम्बो है, एडिटिंग कीबोर्ड भी है और गेमिंग कीबोर्ड भी है। चलिए गाइज मैं आपको बता दूं कि मैं कौन सा कीबोर्ड लाया हूँ। तो चलिए गाइज मैं आपको बताता हूँ। तो गाइज ये है हमारा नहीं बेटा मस्ती नहीं। तो गाइज ये वाला कीबोर्ड नहीं है। ये वाला कीबोर्ड तो मैं पहले से आई थिंक 1.5 साल से मैं यही कीबोर्ड यूज करता हूँ। एक कीबोर्ड आई थिंक गुडी का है, तो मैं अभी तक गुडी का कीबोर्ड यूज करता था। आप लोग गाइज ब्लॉग मेरे देखते होंगे तो आपको पता होगा कि गुडी कौन है। तो ये कीबोर्ड गुडी का है, तो ये ऑफिस वर्क के लिए लाई थी। बट यू नो गाइज कि हमारे एडिटिंग में और गेमिंग में इसका कोई वजूद नहीं है, क्योंकि इसकी जो कीज आती है वो हार्ड आती है। तो मुझे तो बहुत ही मतलब दिक्कत होती थी। तो मैं आई थिंक 1.5 साल से मैं सोच रहा था कि मैं कौन सा कीबोर्ड लूं, बट हो नहीं पा रहा था मुझसे। एंड अभी अभी सेल आया था अमेजोन में, तो उसमें से मैंने एक बहुत ही अच्छा सा कीबोर्ड मंगवाया है। तो चलो मैं गाइज इसको रखता हूँ मैं साइड में और आपको मैं बताता हूँ बहुत ही एक अच्छा कीबोर्ड। लेट्स गो। तो गाइज ये आ चुका है हमारा गेमिंग कीबोर्ड एंड एडिटिंग कीबोर्ड। ये दोनों का कॉम्बो है। गेमिंग भी खेल सकते हो एंड गाइज बहुत ही अच्छा सा एडिटिंग भी आप लोग कर सकते हो। तो आप लोग ऐसा भी सोच रहे होंगे कि भाई इसमें और इसमें क्या फर्क है, इसमें और इसमें क्या क्या फर्क है ना, वो तो मैं आपको चलो इसकी अनबॉक्सिंग करता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें और ये वाले नए एडिटिंग कीबोर्ड में क्या फर्क है। तो चलिए गाइस फिलहाल करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। आपको वेट नहीं कराते इसको दिखाने में। तो चलिए गाइस हमारा टाइम आ चुका है इस कीबोर्ड को अनबॉक्सिंग करने का। तो लेट्स सी गाइस, अभी हम लोग देखते हैं कि इस बॉक्स के अंदर क्या है और इस कीबोर्ड का फर्स्ट लुक कैसे निकल के आता है गाइस। तो चलिए लेट्स गो, हम लोग देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। काफी जगह मैंने इसका रिव्यू देखा है, बट रियल में अभी मैं रिव्यू करने वाला हूँ। तो मुझे भी इतनी क्यूरियोसिटी है कि मैं ये सब देखूं और फील करूं कि क्या आता है, क्योंकि नॉर्मल कीबोर्ड की वाइब और इसकी वाइब कुछ अलग ही है। तो इसमें फील ही कुछ अलग आता है गाइज। तो लेट्स सी गाइज, देखते हैं। आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर दिस अनबॉक्सिंग। चलो गाइज ओपन करते हैं अभी इस कीबोर्ड को। ये देखिए गाइज कुछ ऐसा आता है। अभी ये वारंटी कार्ड है और ये सब कुछ है, पता नहीं। इसको हम लोग करते हैं साइड में और पहले निकालते हैं इस कीबोर्ड को। एंड गाइज ये आपने ये देखा कि अभी जैसे ही मैंने ओपन किया वैसे ही एक कीबोर्ड दिखाई दिया। नहीं तो और कीबोर्ड में क्या होता है कि सस्पेंस वगैरह होता है, ऊपर ये सब पूरा वो ढक दिया होता है कि आप लोग को सस्पेंस है कि कैसा आएगा। बट ये पूरा डिसेंट है, जैसे ओपन करो आपको फर्स्ट लुक यही वाला मिलेगा। चलो इसके केबल को निकालते हैं और उसके बाद हमारे कीबोर्ड को निकालते हैं। तो गाइज कुछ ऐसा है और इसका जो स्टैंड आता है वो स्टैंड ऐसे आता है। देखो गाइज ऐसे लेना होता है। हाँ चलिए इसके बॉक्स को करते हैं साइड में और ये हमारा कीबोर्ड। ओ भाई क्या लुक है इसका। इसका केबल भी गाइस बहुत ही मतलब 1 उंगली जितना तो इसका सॉकेट है। इसका केबल भी बहुत ही मस्त आया है। अभी गाइस इसका एक कितना ये होता है, देखते हैं। इतना तो होता है।
इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही सही है। यहाँ पे कॉर्सर का लोगो है। चलिए गाइज इसको थोड़ा असेंबल करते हैं। ये वाली स्ट्रैप को लगाते हैं हम एंड फिर लैपटॉप में लगा के देखते हैं। तो गाइज मैंने एक कीबोर्ड क्यों लिया वो भी आपको बताता हूँ, क्योंकि गाइज ये पूरा का पूरा कीबोर्ड सॉफ्टवेयर बेस है। तो इसका सॉफ्टवेयर आता है, ये देखो, ये पूरी G1 से G6 तक ये अलग से स्विचेस आती है। तो इसका बेनिफिट मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा और इसको हम लोग कस्टमाइज भी कर सकते हैं, वो तो मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। बट इसका स्टैंड है हमारा, तो ये स्टैंड भी हम लोग निकाल के देखते हैं। ये देखिए गाइस कितना प्रीमियम लग रहा है। हो गया गाइस, चलिए ऐसे लगता है। और ये वाला स्टैंड इसके लिए हमारे हाथ पेन ना करे और लंबे समय तक काम कर पाए, उसके लिए ये स्टैंड दिया गया है। तो चलिए गाइस इसको लैपटॉप के साथ अटैच करते हैं, फिर देखते हैं इसका लुक। पूरा RGB है गाइस, पूरा का पूरा RGB है। बट गाइस मैं इसकी बात करूँ तो गाइस ये बहुत ही मतलब मुझे थोड़ा ड्रॉबैक लगा कि इसमें हमारे उंगलियों के निशान पड़ सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा ग्लॉसी फिनिश है। गाइस चलिए हम लोग इसको अटैच करते हैं लैपटॉप के साथ, फिर देखते हैं कि इसका लुक कैसे निकल के आता है। सो गाइस अभी मैं यहाँ पे अटैच कर रहा हूँ कीबोर्ड को एंड गाइस अभी देखो कीबोर्ड स्टार्ट हो गया है। कुछ भी मैं करूँ ना, देखो देखो गाइस। सो गाइज कुछ ऐसा लग रहा है हमारा एक कीबोर्ड। तो गाइज मैं एक कीबोर्ड की फंक्शनैलिटी की बात करूँ तो गाइज ये 6 स्विचेस है। हमारा जो नॉर्मल कीबोर्ड था उसमें ये 6 स्विचेस नहीं आई थी। तो ये 6 स्विचेस का काम क्या है वो मैं अभी आपको बताता हूँ। ये देखो अभी ये लाइट कैसे हो रही है, ये ग्रीन वाला आप लोग देखना। तो फंक्शन दबा के मैं G1 करूंगा तो ये लाइट चेंज हो जाएगी। अलग अलग लाइट्स आप लोग सेट कर सकते हो। G2 दबाओ तो यहाँ पे होती है, G3 दबाओ तो यहाँ पे होती है, G4 में ये वाला पोर्शन कवर होता है एंड 6 में ये सब होता है। देखो तो गाइस मैं आपको लाइट बंद करके आपको थोड़ा समझाता हूँ। मैं कोई सी भी की दबाऊंगा ना तो ऐसे लाइट शो होगी। देखो गाइस अब ये बंद हो गया, ये देखो ऐसे अलग अलग A प्लस माइनस A, मतलब ये जो 6 स्विचेस है इसका काम कुछ ऐसा है। एंड गाइज यहाँ पे देखो ये इसको माइक्रो की बोलते हैं। तो इसका सॉफ्टवेयर आता है, तो सॉफ्टवेयर से हम लोग ये जो 6 स्विचेस है उनको हम लोग कस्टमाइज कर सकते हैं। एंड गाइज मैं इस कीबोर्ड के स्विचेस की आवाज की बात करूँ तो गाइज कीबोर्ड का आवाज भी सुन लो आप गाइज। तो गाइज कुछ ऐसी आवाज है। तो गाइज ये था हमारा कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग। तो गाइज मैं इसका रिव्यू तो मैं अभी आपको नहीं दे सकता, मुझे जितनी इंफॉर्मेशन थी इसके बारे में उतना मैंने आपको सब कुछ दिखाया। बट इसको मैं अभी यूज करूंगा, कितना कंफर्ट रहता है इस कीबोर्ड से। और इसका जो सॉफ्टवेयर है वो सॉफ्टवेयर मुझे अभी पता नहीं कि कौन सा सॉफ्टवेयर से ये सब मैनेज होता है और ये सब काम करता है, तो मुझे भी अभी सीखना पड़ेगा। मुझे इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी लगी और सब जगह मैंने इसके रिव्यूज देखे तो रिव्यूज बहुत ही सही थे। एंड अभी गाइज देखते हैं कि ये इजी टू यूज है कि नहीं। तो गाइज मुझे इसकी अच्छी बात लगी वो है इसका ये हैंड रेस्ट। इससे कंफर्टेबली हम लोग टाइपिंग कर सकते हैं या एडिटिंग कर सकते हैं गाइज। तो आई थिंक 2 या 3 घंटे एडिटिंग के लिए मैं बैठता था ना तो मुझे यहाँ पे बहुत ही दर्द होता था, मतलब पेन होता था। तो अभी इसमें देखते हैं कि कितना कंफर्ट मिलता है। तो गाइज ये था हमारा कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग। तो गाइज आई होप आप लोगों को ये कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग
अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो आपको क्या करना है, आपको पता ही है, वीडियो को लाइक कर देना है, शेयर कर देना है, और गाइज अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना है। तो प्लीज गाइज कमेंट में जरूर बताना कि आपको ये वाला कीबोर्ड कैसा लगा। डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक डाल दूंगा। तो गाइज कुछ ऐसा है हमारा एक कीबोर्ड। तो चलिए गाइज मिलते हैं ऐसे नए अनबॉक्सिंग वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून। चलिए बाय बाय।